कैसे हो आप लोग। तो मैं आज आप लोगों को KTM ड्यूक 200 BS4 मॉडल का एग्जॉस्ट का साउंड सुनाने वाला हूँ। तो आप लोग एक बार साउंड सुन लो। ये साउंड बहुत लोगों को प्यारा होता है, बहुत भाइयों को पसंद होता है ये साउंड है। तो आ जाओ, मैं साउंड सुनाता हूँ एक बार। लो पहले स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है। तो गाइस, हम लोग आए थे यहाँ पर भगीरथी में घूमने के लिए। तो आके ये देखो क्या कर रहे थे हम लोग। काम नहीं है कुछ तो ऐसा कर रहा था कुछ काम नहीं है